हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आपको हमारे यूट्यूब चैनल सौम्या श्री घरेलू उपचार में स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सर्दी खांसी के घरेलू उपाय। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम जितना भी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। सर्दी जुकाम से अब ना हो परेशान। सर्दी जुकाम, कफ अथवा निमोनिया होने से तुलसी की कोपल या जड़ें सहित 50 ग्राम काली मिर्च तथा 10 ग्राम इलायची को कूट लें। 1 लीटर पानी में उबालें। जब 200 मिलीलीटर पानी रह जाए तो उसमें चीनी मिलाकर गाढ़ा कर लें तथा सुबह शाम 2-2 चम्मच इसका सेवन करें। इससे निमोनिया की शिकायत दूर होगी, साथ ही सर्दी जुकाम कफ से आराम मिलेगा। और इसके जो दूसरा अचूक उपाय हम बताने जा रहे हैं सर्दी जुकाम के लिए, दालचीनी और शहद। 1 ग्राम पीसी दालचीनी में 1 चम्मच शहद मिलाकर खाने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिनको हमारा वीडियो पसंद है वो शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।